इसको लेवल बैलेंस जो है वो ठीक कर रहा है लोहे का, वो आराम से फिर उधर बैठ जाएगा। देखो भाई रोड का उस साइड में भी काम हो रहा है, किसी भी काम कर रहे हैं उधर। क्या हाल कोएस? देखिए भाई कैसे उसको नीचे टाप जाना दे रहा है। देखा भाई बहुत ही अच्छा काम कर रहा है इधर। उधर जेसीबी काम कर रहा है। ये पूरा इधर ड्रेन लाइन का काम हो रहा है भाई, पूरा ड्रेन बनाएगा इधर।